स्टार्ट पूरा स्वीट कल दा उस्ताद असी पर टाइम माने भाई ले गया खैर सिंपल ये बहुत वजन वाला बैठे। अच्छा ये देखो कितना वजन है। डिस्प्ले भी चेंज कर रहा हूँ, एक्सेलेरेटर भी। पहले स्क्रीन ऑन कर। कितना स्पीड है भाई? अभी इसकी सेटिंग नहीं किया है। तेरे टचिंग को भी चलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिम ससरो सास मलगरे हमारा अहमद सवाबीवाल साथ खिदमत के हाजिर थे नंदा खैरा उस पे इटालिया की डेटम की उलाड़ी साइकिल की मसला रागली था और ये उस्ताद मोल्ला उससे बांग्लादेश तो खड़ी पोख उस्ताद थे और खैर साइकिल बटी कई और घाटा बैटरी बम साइकिल तरह लगाई खैर साइकिल बैटरी टाइमिंग कम दे मुंगे डिलोरो दा कार को दिया तरनौदी की बैटरी मसला कई उस्ताद मेरा उससे डेर बेहतरीन उस्ताद एक छातम से ज़रूरत ही दिलते इटालिया की बिल्कुल सर घंटे कोले शी खैरा देवर सर एड्रेस हम शेयर कोम और नंबर वे सनम शेयर कोम खैरा मुंग साइकिल दरफ से दे उस मुंग साइकिल ते बैटरी लगाई और नूरम सेटिंग कई खैरा उस्ताद मखामख पे इंशाल्लाह सलाम मुलाकात कुम अभी इंशाल्लाह पकार की गुरु ची कार के इंसान संग दे खैरा खुद उर्दू की खबर की तफसर उर्दू की उस खबर की खैरा या बड़ा खैर कार सरा मखकी की गुरु खैर राजी सर मुलाकात कुम द खैरा। अस्सलाम वालेकुम मदन भाई। अस्सलाम वालेकुम भाई। क्या हाल है भाई? तबीयत ठीक है? ठीक है। तुम कैसे हो? क्या नाम है आपका? मेरा नाम राकीब है। हाँ रकीब है। बांग्लादेश से हैं? हाँ बांग्लादेश से। तो ये साइकिल के लिए आप क्या करेगा आज? ये जो साइकिल है ना ये अभी सीटिंग लगा के इसका वो बड़ा बैटरी से चलेगा। एक बैटरी से पूरा दिन चल जाएगा। अच्छा पहले तो तुम्हारा जो सेटिंग था तकरीबन कम चलता है 4-5 घंटा चलता है। अभी 8-10 घंटा चल जाएगा। 10 घंटा ये बड़ा बैटरी है? हाँ बड़ा बैटरी है ये। और ये कितने का लिया? ये बैटरी कितने का है? ये बैटरी 450 यूरो। हाँ और ये सेटिंग का 200 यूरो। अच्छा तो सारा काम करेगा अभी? हाँ, अभी सारा काम करेगा। और तुम्हारे साथ ये लोग कांटेक्ट करेगा तुम्हारे साथ कोई साइकिल में कोई मसला है तो तुम्हारा नंबर बता दो। मेरा नंबर मैं मैसेज करके उधर पे दे दूंगा। ठीक है सही है। और उस नंबर पे हर बंदा आपके साथ राबिता करेगा। कर सकता है। सही है। बैटरी काम करेगा और सारे साइकिल का बैटरी का काम वो बैटरी का रिपेयरिंग भी करता हूँ, नया भी बेचता हूँ, साइकिल का रिपेयरिंग भी करता हूँ, इलेक्ट्रिक साइकिल का। हाँ। अच्छा बस मैं अभी काम शुरू करो भाई ये काम शुरू करेगा अभी उस साइकिल साथ मखामक पजे जोड़ा ही दखेरा जे मतलब बिल्कुल लाकार कई तो पूरा कंट्रोलर आवाज़ से बड़ी खमू कोई गुना खुद साइकिल बजे सुन जोड़ा ही दखेरा साइकिल मेरा उसके दाड़े पोख उस्ताद बैटरी खोकाटा रोड़ी ना जो साइकिल का मीटर है अभी बड़ा वाला मीटर लगेगा। अच्छा ये मीटर है? एक मीटर है। हाँ दा बहुत बदल ही दखेरा अनन मोटर खबर कड़ी दा भाई मोल रास्ते डेर खकार कई दखेरा और गुरु चीज़ें बता सेटिंग संग कई तो बड़ा टोल का विलाग इंशाल्लाह तुमको यूट्यूब में मिलावी दखेरा हमारा अहमद सवाबीवाल चैनल में तस्त मिलावी दखेरा साइकिल खदे खुद दी खपल चिकमा बैटरी वा ना कमज़ोर वा और देवा तो साठ बैटरी बराबर ही दखेरा दा उस्ताद मेरा उस्ताद पोख उस्ताद ने तस्ता बैटरी में हम दखेरा चिकम बैटरी दरोड़ी दा भाई ले गया खैरा दा बैटरी रोड़ी खगाटा बैटरी दा ये 48 वोल्ट का। ये कितना एम्पेयर का भाई? 33 एम्पेयर का। अच्छा 48 वोल्ट 33 एम्पेयर। ये बहुत वजन वाला बैटरी। अच्छा ये देखो कितना वजन होता है। इसका वजन भी ज़्यादा है। हाँ। अजीब भाई किया ये आपके पास? इसका जो वो वेलोसिटी अभी बढ़ जाएगा और बैटरी का इस बैटरी 36 एम्पेयर पे चलता है। अभी 48 पे चलेगा। अच्छा दोनों काम करेगा। 36 भी काम करेगा, 48 भी दोनों भी काम करेगा। दोनों काम करेगा। अच्छा इसके लिए चैनतलिना भी चेंज कर रहा हूँ, डिस्प्ले भी चेंज कर रहा हूँ, एक्सेलेरेटर भी चेंज कर रहा हूँ, हर सेटिंग चेंज करके डाल दूंगा। ये तो बहुत बड़ी बात है यार। बस अभी भाई काम ने स्टार्ट किया और दाई ऑर्डर इंसान दे ऑर्डर पर दागा मानी मौत बस दागो लोकेशन में फ्रेंड का खैर रहा ले मुंगले खपल दाई के दाई कार कई और उस्तादान चा लदीना को मुंगले दा सेटिंग कई खैर वक्ते में दे कार रहा लकई खैर डे कोले कार वकई नबी लाग बेंच शता साढ़े इधर मिलाएगी खैर सेटिंग
تصور تارونه ورونه ته ګوري دي او دې سمې ده کنه. पहले मीटर से चेक करेगा। स्क्रीन ऑन कर अड़े घट बैटरी 12 के कार के हाँ बिल्कुल संदक पशांति जो दा मिलान लगवाड़ी तो मिलान लगोरी कितना स्पीड है भाई? अभी स्पीड सेटिंग नहीं किया है। 35 पे भी चलेगा, 50 पे भी चलेगा, 50 पे भी चलेगा, 35 पे भी चलेगा। तुम्हारा मर्जी से चला सकते हैं। दे बोलो स्पीड में सेवा कई दी बात 33 पूरे तो दे बस 50 पूरे बस स्पीड में सेवा कई। अब पूरा डिस्प्ले बहुत चेंज कई अब साइकिल के साथ डिस्प्ले है ज़रा डिस्प्ले दे बहुत दे बदलाई दे फिर आटा बहुत लगी साइकिल वाले जोड़ी दे फिर आपको तकरीबन 100 मुनासर खबर करी था कार तैयार शी था सब याखिन खैर नहीं मैं छोटा छोटा करूँ दा उस तरह बैटरी दा नटू नटम को लगा दा वो टूल तार नहीं तरस पड़ गई उस पर जैसा वहीं भाई कितना टाइम लगे इस पे? ये तकरीबन 2 घंटा लग जाएगा। अच्छा तो पूरा सेटिंग चेंज करूँगा ना। भाई ये क्या है? ये जो पुराना वाला कंट्रोलर है ना ये चेंज हो जाएगा। अच्छा अभी ये वाला आ जाएगा। एक कंट्रोलर है। अच्छा दूसरा लगेगा, दूसरा लग जाएगा अभी। बिल्कुल खुल नहीं करो बस भाई इसमें जानता क्या कैसा है? तो तुमने कौन सा निकाल लिया, कौन सा लगाएगा? हर चीज़ पे जम जाएगा इंशाल्लाह। मसला नहीं है। हमारा तो काम है। हाँ ये हमारा ये नया डिस्प्ले लगाएगा भाई। हाँ 12 है वो बात नहीं है। ये निकालो भाई अगर ये कोई मसला इसको नहीं चाहिए नहीं छोड़ो निकालो। ये बारिश का वो चीज़ साइकिल के लिए मोबाइल इसमें रखेगा तो मैंने बोला ये कुछ फायदा नहीं है। फटाफट स्क्रीन लगेगा और कम टाइम की लगी। टैंक बिल्कुल पुख कार के गोरा टेप फिल्म लगे टांके मुँह लगे वे पे टेप लगे कि ना खाले की बस टाइम पास दा उस्ताद असी पर टाइम माने पीछे ना हो बताया अपनी पीछे ये इसका कई बराबर नहीं होता। हाँ दा खुबाई दा खैर स्टार्ट को दा वो यो बैटरी पे किधर लगी रही और बले वाले दा फाटा जोड़ा करेगा सेटिंग वाला वायु को खैर
भाई दा बस स्टार्ट की दा को स्टार्ट कर दो थोड़ा ना वो डिस्प्ले वाला मोड को कैसे चलते भाई ना वही स्टार्ट थोड़ा स्पीड पे सारी स्पीड के फॉर मख के बस 35 हो और बंदा वाला बैटरी दा देखा था बैटरी मैंने तकरीबन 50-80 तो काफ़ी स्पीड और बराबर को डेढ़ को कार कई दखिर और 10 घंटे को 50 सेकंड के मसला ही ना दे पर इंशाल्लाह ठीक कई दला बिल्कुल दला ना कार के खबर मूल यो शेला मुकम्मल कंप्लीट को और डेढ़ को कार हो दखिर और ये चीज़ बदला बिल्कुल मोरी सर कार कई ये काम करेगा बहुत दिल से करेगा और प्यार से काम भी करेगा। इतना खूबसूरत काम किया मैंने पहला दफ़ा कोई ऐसा आदमी नहीं देखा तो इतना खूबसूरत काम भी किया और आदमी बहुत अच्छा है दिल का भी अच्छा है। भाई मैंने इसके साथ पहले बात भी हुआ पहला काम भी किया बहुत अच्छा आदमी है और इसके साथ फ़ोन करो कोई साइकिल किसी की साइकिल का मसला है तो ये साइकिल का सारा इलेक्ट्रीशियन सारा काम करेगा बैटरी का कोई चीज़ है तो सारा काम करेगा। भाई तुम नंबर बता दो इसमें तो थोड़ा वो नंबर दे दे तो अच्छा बाद में नंबर देगा। हाँ सही है मैं बाद में नंबर देगा तो मैं इसमें डिस्क्रिप्शन में इसका नंबर दे दूँगा किसी की ज़रूरत है तो उससे फ़ोन में बात करो और ये लोकेशन भेजेगा इस पर काम पे आएगा इंशाल्लाह। दारे हाउस खैर से कदम जोड़ को बेला बैठू हुआ लगे वो हर यो शे होता बिल्कुल तो संग अपने नागर वाला शान पे जोड़ा ही दखेरा और दाने दूँगा बराकूर की और लाने रागले दखेरा और गैराज में खरीदा वो घटा बैटरी जोड़े और तमाम मैं घटा बैटरी बराबर कर दखेरा भाई सर मैं हम खुलाड़े हम दखेरा और दाने विलास चैनल दर पारा जोड़ो मैं और माँ चिमला बस साइकिल जोड़े इंशाल्लाह तसरा विलाग जोड़ो अब अब इंशाल्लाह पर यूट्यूब और फेसबुक पर तसरा मिलावी की दखेरा अदा अगर पाकिस्तान ने खा दा इटली की दे रम देखा दा इटली की मुंगा अगर जो कपड़े की चोरी तब वो पाकिस्तान ने और अब खपल लिबास के नो द बांग्लादेश से ढेर इंसान दे और खार कई बिल्कुल द जुड़ा ना कई दखेरा दा वीडियो वो रही अपनी ज़ात में गुजरा शेयर को दम दा गोशी है मुंगा वीडियो मख के खल को तो रसी दखेरा हाँ दादे भाई साइकिल बराबर का खेरा स्क्रीन शॉट हम भाई बैटरी किधर लगा दी बैटरी दा और बैटरी वाला साइकिल को जो पता नहीं लगी निकाल वही दा दी दे वाली बैटरी कनेक्शन हो जाते बहुत सारे ये हो जाते कनेक्शन जाते लाने रहते दा दी दे वाले कनेक्शन पकड़े दे और 54 तकरीबन 47 फीट का ही दखेरा भाई डेरा क्या बहुत बहुत शुक्रिया भाई। भाई आपने इतना काम दिया और इतना प्यार दिया बहुत बहुत शुक्रिया आपने और इतना टाइम दिया तुमने इतना दूर से मेरे लिए आया था दा मुंगा रोड ते दखेरा और डेर लरी ना मुंगा रगले दे मुंग पवेना माने कार एरा लो को डेर दड़ने कारो का दखेरा और डेर डेर मनना कोम दखेरा डेर शुक्रिया दा कोम दखेरा 10 रुपए नंबर दखेरा शेयर कोम दखेरा और दे सरा घंटे को कहीं और दे सपोर्ट कहीं दखेरा नवे रागले दे खारता और कार पर माने खपे मुकम्मल फुई मिलान रागले दे हलता वेनस की दखेरा दा वीडियो दसर जोड़म दखेरा इंशाल्लाह पे यूट्यूब दसर शेयर कोम दखेरा और वीडियो को गोरई और याद मजे ते नवाखरी ने चिकम विलाग जो ना क्रिएशन वाला के जरूर रागले दखेरा हर मुंगा साइकिल सेट कर दखेरा साइकिल तस मखते बड़ा बैठने को कार के दखेरा डिलोरो पर मुंगा साइकिल बराबर कर दखेरा का विलाग उन ख्वाहिशें ने विलाग लाइक कई शेयर कई और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कई उस पर लोड हमारे अमल सवाबी वाला इजाज़त पर कई हर दाए खुशहाल आबाद सही पदा गाने के म्याद सते नेक्स्ट वीडियो का इंशाल्लाह ताला मुलाकात कम पहले अल्लाह फारम अल्लाह अमान।